हाल फिलहाल में राजस्थान के 2 बच्चे जिनका उम्र 5 साल था और 2 साल था, वो लोग कफ सिरप खा के उनकी मौत हो गई। अब देखो ये सिर्फ ना 2 मौत का किस्सा नहीं बन जाता है, तो 1 साल से लेकर 5 साल की उम्र तक में 8 बच्चे बीमार पड़े और उनको लग रहा था कि कफ सिरप में कोई दिक्कत है, तो वहां के एक सीनियर डॉक्टर ने कफ सिरप को कंज्यूम कर लिया एंड 8 घंटे बाद वो डॉक्टर अपनी कार में अनकॉन्शियस मिला। इन्हीं सबको देखते हुए राजस्थान गवर्नमेंट ने 22 बैचेस जो कफ सिरप पे प्रोड्यूस हुआ था उन सबको डिस्ट्रीब्यूट करने से मना कर दिया और उसको वापस बुलाया लैब टेस्ट के लिए। इस सिरप को काइसॉन फार्मा नाम की कंपनी ने बनाया था और करेंटली पूरे राजस्थान के अंदर 1,33,000 कफ सिरप इस कंपनी के डिस्ट्रीब्यूट किए जा चुके हैं एंड डॉक्टर्स को इसको प्रेस्क्राइब करने के लिए भी मना कर दिया गया। तो देखो यहाँ पे लापरवाही किसकी हुई है किसकी नहीं हुई है, हमें कुछ भी पता चल जाएगा।